नमसकार दोस्तों, मेरे एक छोटी सी कवीता सुनिये और इसको पूरी सुनिये बैसक आपका थोड़ा समय लगेगा, इसके लिए मैं आपका भारी रहूंगा पूरी सुनिएगा कवीता, ने तो मत सुनिएगा, प्रिजाप से भी नभर बिंती है चलिए मेरी पहले कविता सुनिए कि भारत वर्षी अद्भूत काया सुन्दर और सलोना था, सुक सम्रिद्धी से भरपूर भारत का कोना कोना था, ब्रामन भी घर घर जाकर गीता बेद सुनाते थे, भगवन की एक एक बानी एक एक संदेश सुनाते थे, सिक्षा पधती को ज जीवन उधार किया करते थे, बनिये को भी हम लाला कहके चिलाया करते थे, तंजूस मक्षी चूस बोलकर उन्हें चिढाया करते थे, क्राय विक्रे के समनवय वैपार किया करते थे, पैसे ना होने पर भी उधार दिया करते थे, छत्रियों को बाबु साहब कहके बुलाया क इतना सुनते ही मुझों पे वो ताव फिराया करते थे सीमा ओपे देश के खातिर जान लगाया करते थे अपने रक्तों से वो हिंदुस्तान सजाया करते थे छट में डॉम के बिविने सूप से सूरी को अरपन करते थे उनकी अगनी से ही पित्र को तरपन करते थे चमार के सहनाई के बीना साधी सुबना होता था काम हमारे अलग-अलग बिचार हमारा एक था जी सबको सम्मान करने का संसकार हमारा नेक था जी अपनी एकता के बलपर दुनिया में पर्चम लह राते थे इसी पधती के कारण हम भी स्वगुरू कहलाते थे हम विश्व गुरु कहलाते थे फिर जात पात का जहर ये हमें किसने घोल दिया अपनी अपनी तराजू से सबने हमको तौल दिया बुद्ध सीख जैन बोलकर हमको किसने बाटा है ये हमारी संस्कृति पे जोरदार का चाटा है चुआचुद भेद भाव का ये जितना भी किस्सा है ये सबसड्यंत्र का हिस्सा है फूट डालो राज करो ये दुस्मनों की रणनीती थी मुगलों और कमनिष्टों ने कुछ गहरी साजिस रच्ची थी इनी दुस्मनों के साजिसों ये सब्द जात पात दिया हमारी एकता खंडता को खंड खंड में बाट दिया उचनिच भेद भाव का ओ दौर अलग था जी हमें बाटने वाला ओ कोई और अलग था जी गंदे लोग आकर गंदी सोच दे कर चले गए हमारे सोने की चुडिया को नोच करके चले गए नहीं सुध्ये तो सुनो पतन तुम्हारा निश्चित है एक बार फिर सुनो पतन तुम्हारा निश्ित है सरेंतर के तहत बुद्ध गुरु गविन को तुमसे अलग किया सर्यंत्र के तहट बुद्ध गुरु गविंद को तुम से अलग किया इसी साजिस के तहट सिंद को हिंद से तुम को अलग किया बुद्ध सीख जैन बताकर ये नफरत का भीज बोया है आपस में ही लड़कर हमने क्या क्या नहीं खोया है आज भी कुछ गदार हमें बाटने में लगे है जी पाकिस्तान बागलादेश की तरह हमें काटने में लगे है जी दलीतों का मुखोटा पहन कर कोई तो कायर छुपा है जी, भीमारणी के आड में कहीं तो बाबर छुपा है जी, लाख जुल्म सहे पुरवजों ने पर सनातन धर्म नहीं छोड़ा, तोड़ दिया दुस्मनों का गुरूर, पर अपना धर्म नहीं तोड़ा, तुम्हें फसान के लिए दुस्मनों ने फिर से जाल बिछाया है, जैमीम जैभीम का नारा देकर फिर तुमको भरमाया है, छुरा भोकने के लिए और अंगजेब ने सीवा जी को गले लगाया है, पहचान भेडिया वही है, बस अपना पूछ रंगाया है, बस अपना पूछ रंगाया है, हम एक पिदा के संतान है जी, जो हमको छोटा बड़ा कहे, समझो वो अग्यान है जी, बाल में की बेद ब्यास ने महा भारत रमाइन लिखा है, रविदास कालिदास के चरणों को हमने ही तो पूजा है, जो बेश की दसा दिशा बदल दे, वो आप में सामर्थ है जी, जो देश की दसा दिशा बदल दे, वो आप में सामर्थ है जी, है सुद्र के सिरो मनी, आप हमारे आधर्स है जी, बेसक कुछ मुद्दों पर हमसे भूल हुई होगी, जाने अंजाने में कुछ बाते फिजूल हुई होगी, रूठने और मनाने का अधिकार अपनों का ही होता ह प्यार अपनों से है तो तकरार अपनों से ही होता है। अगर कोई गलती हो ही गई है तो माफ नहीं करोगे क्या। गर हमने पाप किया है तो तुम भी पाप करोगे क्या एक कदम तुम आगे बढ़ो एक कदम हम आगे बढ़ाते हैं सारे राग द्वेस भुला कर सब को गले लगाते हैं अपने आखिर जैसे भी हो वो अपने ही होते हैं आव इस बिखरे माला को फिर से चलो पिरोते हैं मा की गोद छोड दुसरा अनंद कहां मिलता है जी मा की गोद छोड दुसरा अनंद कहां मिलता है जी अपना छोड दुसरों के घर में नींद कहां लगता है जी आव इस महान किर्ती को फिर से महान बनाते हैं में जुनकर फिर से स्वर्णम हिंदुस्तान बनाते हैं स्वर्णम हिंदुस्तान बनाते हैं नमस्कार